आज का हमारा प्रोसेसर है i9-10900K का, जिसमें आता है 10 कोर 20 थ्रेड्स गीगाबाइट और Z490 Pro X का मदरबोर्ड है। 3050 जोटा गेमिंग का टीनेज ग्राफिक है। थर्मल टेक 650 वाट का पावर सप्लाई है। आइस का H100 आई कॉर्सर का लिक्विड कूलर है। 256 GB गीगाबाइट का NVMe SSD है। ADATA XPG की 3200 मेगास की 8 GB की रैम है। गैलेक्सी का कैबिनेट है, गैलेक्सी रिवॉल्यूशन 5 करके।